हाय नमस्ते, मैं मिंग मलाम हूँ और स्वागत है आप सब लोगों को मेरे चैनल मिंग मलाम इस ब्लॉग पे। और आज हम लंच पे वेज मोमो बना रहे थे, तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो भी कर लूँगी। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं या फिर आप लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल बटन को भी प्रेस करके वीडियो को एंड तक देखिए। कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना भी मत भूलिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर देना। तो मैं ये आज का ब्लॉग शुरू कर रही हूँ। वेज मोमो है तो प्याज का पत्ता और न्यूट्रेला है वो सब मैं यहाँ पर धो रही हूँ। फ्रेश धनिया भी लेने के लिए आ गई मैं यहाँ गार्डन पे। जब तक हम मोमो बना रहे थे तब तक तो वेदर बहुत अच्छा था, लेकिन अभी अचानक इतना बिगड़ गया है कि बहुत तेज़ बारिश और तेज़ हवा चल रही है और इसके साथ साथ ओले भी गिर रहे हैं। मतलब हेलिस्टोन नेपाली में उसे असिना भी कहते हैं। तो हेलिस्टोन भी गिर रहा है यहाँ पे। और इतना बुरा हाल हुआ है हमारे गार्डन का। यहाँ पे हमारे टेरेस पे इतना पानी भर गया है, सारे जगह पे ब्लॉक होकर चलना भी मुश्किल हो रहा है। यहाँ देखिए यहाँ पे भी ब्लॉक हुआ है। सारे पट्टी की तरह अलिक जाँदै गएपछि पत्ता पसिहाल्दो रहेछ हो, ब्लक भइहाल्दो रहेछ। ज़्यादा पानी भर गया है। अभी रात हो चुकी है तो मैं वीडियो यहीं पे रख रही हूँ। कल फिर से बात होगा, शेयर दिखाऊंगी। हेलो हाय नमस्ते गुड मॉर्निंग। और मैं अभी ऊपर जाने वाली हूँ टेरेस पे, क्योंकि कल की तेज़ बारिश और तेज़ हवा की वजह से जो भी हाल हुआ है हमारे टेरेस गार्डन का वो अभी देखने वाली हूँ मैं जाके, क्योंकि कल रात तो बहुत अंधेरा हो चुका था। तो अभी सुबह सुबह मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगी इसी वीडियो पे। तो चलिए ऊपर चलते हैं। बालकनी गार्डन का तो इतना बुरा हाल हुआ है, ऊपर का तो बात ही ना करें। उस कोने पर भी प्लांट गिरा हुआ है एक, और बहुत सारा प्लांट था जो हमने उठा लिया अब तक। और ये देखिए इस तरफ ये कोलियस, सारे कोलियस में छेद आ गया है, क्योंकि बहुत बुरी तरीके से असीना गिरा था, तो इसीलिए ये सारे पत्ते में छेद आ गया है। और इतना ज़ोर का बारिश और
हवा चलने की वजह से देख सकते हैं ये इतना बड़ा एरोकोरिया भी गिरा दिया। और हमारे टेरेस गार्डन का तो हालत ही कुछ ऐसा हो गया है अभी। यहाँ पर जो वेजिटेबल गार्डन पे करेला, क्यूकम्बर, टमाटर था वो सारे पत्ते छेद कर दिया है। तो पता नहीं अभी क्या करेंगे। और ये छोटा छोटा चिल्ली था, ये देखिए डल्ले खोशानी कितनी हेल्दी होकर आया था, लेकिन वो देखिए इस पे भी सारा छेद हो गया है। बहुत ही बुरा हुआ है हमारे गार्डन पे, यहाँ टेरेस पे। ये बीन्स है, लेकिन पहचान में ही नहीं आ रहा है ये बीन्स है। इतनी बुरी तरीके से पीटा हुआ है बारिश की वजह से। और ये देखिए ये क्यूकम्बर के पत्ते में भी इतना ज़्यादा छेद। और क्या बात करें आप, ये करेला का हाल देखिए, ये सारे पत्ते गिरे हुए हैं। ला कैप्सिकम, इस पे तो फ्रूटिंग भी हो रहा था। ये कैप्सिकम है, इस पे देखिए सारे क्यूकम्बर, करेला और बीन्स, ये कैप्सिकम, चिल्ली जो था वो सारे फ्रूटिंग फ्लावरिंग हो रहा था। तो अभी तो पता नहीं ये अच्छी तरीके से आएगा भी या नहीं। वैसे तो वीडियो में देख ही सकते हैं कि कितना बुरा हाल हुआ है गार्डन का, ये वेजिटेबल का। यहाँ पर भी बीन्स था, क्यूकम्बर, ये तो सारे प्लांट है। और यहाँ पे बैगन, ये चिल्ली, मैंने पीनट भी लगाया था वो भी ऐसा हो गया। और आप लोगों को मैं यहाँ पे बताने वाली थी कि ये जो हमारा स्टोर था एक साइड पे, इसको हमने तोड़कर ऐसे ग्रीन नेट लगाकर यहाँ पर भी सब्जी लगाया हुआ था, लेकिन वीडियो बनाने से पहले ही ऐसा हो गया। तो पता नहीं था कि ऐसा होने वाला था, नहीं तो आप लोगों को पहले ही दिखा देती। अभी हम जा रहे हैं बाहर। बाहर तो मैं निकली भी नहीं थी। यहाँ देखिए फाउंटेन के पास इतना पत्ता गिरा हुआ है, अभी ये साफ़ करने में कितना टाइम लगेगा। तो अभी मैं ये वीडियो को यहीं पर एंड कर रही हूँ। और आप लोगों से मैं नेक्स्ट व्लॉग पे मिलूँगी सब साफ़ सफाई करने के बाद। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। और आप लोगों से मैं नेक्स्ट व्लॉग में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।